Guys, look at this. Wow. So, Veronica. What's up? What are you doing today? Today, I'm going skydiving. So, right now, I'm taking the V8 Dodge Challenger American muscle car. And here are two Rolls Royce Cullinan. I'm going to take this later. Look at this breakfast. It's a truly king's breakfast. What's up guys, welcome back to another vlog. And आपको पता है कि ये वाली दुबई सीरीज इज ऑल अबाउट लग्जरी. तो हमने अभी अभी ऑर्डर करा है इन रूम ब्रेकफास्ट. हम नीचे जाके नॉर्मल ब्रेकफास्ट भी कर सकते थे रेस्टोरेंट में, बट वी वॉन्टेड टू हैव द ब्रेकफास्ट विद द बेस्ट व्यू. मतलब एड्रेस स्काई व्यू के पूल से बहुत ही अच्छा व्यू था, बट होटल रूम में इससे अच्छा व्यू मैंने नहीं देखा. सो इट विल बी अ डिफरेंट एक्सपीरियंस टू हैव ब्रेकफास्ट विद दिस व्यू. अराउंड 10 मिनट में ब्रेकफास्ट आने वाला है, तो मैं आपको पूरा एक्सपीरियंस दिखाऊंगा ब्रेकफास्ट का. एंड मैंने आज और बहुत सारी चीजें प्लान करी हुई हैं, सो डोंट फॉरगेट टू वॉच दिस व्लॉग अंटिल द एंड एंड लेट्स गेट स्टार्टेड. गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू बडी? आई एम गुड, हाउ आर यू? लुक एट दिस ब्रेकफास्ट. मतलब हर एक चीज है. दिस इज ए ब्रेड बास्केट विद डोनट्स. आई इवन गॉट डोनट्स. या दे न्यू इट दैट यू लाइक इट. वी हैव अरेबिक कॉफी. मैंने ऑर्डर किया था पाइनएप्पल जूस, वेरोनिका ने ऑरेंज जूस. वी हैव सम फ्रेश पैनकेक्स. दिस इज माय डिश. एग्स बेनेडिक्ट विद स्मोक्ड सैमन. फ्रेश फ्रूट प्लैटर. यू ऑल्सो हैव सम मोर ब्रेड एंड एक और फ्रूट प्लैटर साथ में वेरोनिका ने ऑर्डर करे थे. सीरियल्स, वी हैव मिल्क, अनदर फ्रूट प्लैटर. ये कॉन्डिमेंट्स है पैनकेक के लिए. एवरीथिंग लुक्स सो फ्रेश एंड डिलिशियस. मुझे आपको यही स्पेशल ब्रेकफास्ट दिखाना था. दे हैव एस ऑन द पैनकेक्स फॉर शांग्रीला. आई रियली थिंक इससे अच्छा ब्रेकफास्ट नहीं हो सकता. लुक एट दिस व्यू एंड जस्ट लुक एट दिस ब्रेकफास्ट. वेरोनिका, वी शुड स्टार्ट ईटिंग बिफोर इट गेट्स कोल्ड. सबसे पहले मैं ट्राई करता हूँ क्रोसॉन. Hey, you stole my cap. It suits me. You can taste the ginger a little bit. You can taste strawberry. And for me personally, I think ginger is not my favorite in a drink, but still I'm gonna finish it. It's pretty nice, refreshing. Ishan got his Corona beer in a jacket. Very nice. And we also got some peanuts. All right. And the service here is so sweet. Literally, like, everyone is so nice, so polite, and you know, they're giving you more than you're asking for. Like, they were taking our photos before, and they gave us peanuts, yeah, even though we're not amazing, asking for it. So I really appreciate those small gestures. Cheers. Cheers. So, Veronica, what's up? What are you doing today? Today, I'm going skydiving. I will be jumping off the plane. It was so hard to convince you to finally do it. No, it wasn't that hard. Because actually, you're scared of roller coasters. Of roller coasters, but skydiving is something else. So, I'm not scared yet, but I think when I will be sitting in the plane and I will be just about to do it, then I think I will be. Oh my god, yeah. After you jump, then it's okay. And it's over the Palm Island, so you will see the whole Palm Island and Dubai. Oh my god, now I'm excited. Hi, Veronica. Hi.
Welcome to Skydive Dubai. So is your first skydive today? Yes, that's right. Cool. How are you feeling today? Mostly excited, but just a little bit scared. Enjoy your skydive and have a good jump. See you up there. Monica, how was your skydiving experience? So, view was absolutely amazing. I can't think of any better place to do skydiving. But when we were free falling, because first you fall very, very fast, but then parachutes open and there is this waving motion. Yeah, which like the makes boat. Which makes me sick. Yeah. Because it's like a boat, right? I'm seasick, so it was difficult for me to take it, but... It was worth it, right? Yeah, so then when I landed, I felt like a relief that, okay, I'm alive now. I had to lie down on the ground to feel like I'm on the ground now. And, you know, I felt like everything is spinning for a while, but it was worth it. It was absolutely worth it. By the way, Veronica, what is this t-shirt? Wow! Yeah, so this is... so this beautiful t-shirt is Ishan's merch. Skydive Dubai ke office ke bilkul samne hai pura Dubai Marina. Ye pura Dubai Marina hai. Veronica ki skydiving ho gayi hai. She had fun. But as you know, Veronica is seasick, so parachute wala jo motion hota hai, wo kafi similar hota hai boat ke. So she felt a bit nauseous. Maine skydiving already kari hui hai Dubai mein, to mujhe pata hai. Palm Island bahut hi sundar lagta hai upar se. So agar aap bhi Dubai aao and you want to do something adventurous, definitely try skydiving. Aur kahin aapko itni achhi skydiving nahi milegi. Dubai ki world famous hai. And ab hum ja rahe hain wapas hotel. अभी हम आए हैं शांग्रीला के रूफ टॉप डेक पे एंड मैं आपको यहाँ से व्यू दिखाता हूँ पूरी दुबई के स्काईलाइन का. वो है वर्ल्ड का टॉलेस्ट होटल जिवोरा. पूरी स्काईलाइन विजिबल है. नीचे शेख जायद रोड. लुक एट दिस. मैंने सोचा था कि दिन में अच्छा व्यू है बट रात को इवन बेटर है व्यू. स्पेशली आज फुल मून है एंड बुर्ज खलीफा लुक्स एब्सोल्युटली इनसेन. एंड ये है दुसैद थानी होटल. ये पूरे दुबई में सबसे फेमस स्पॉट्स में से है पिक्चर के लिए. राइट हियर एट शांग्रीला दुबई. व्हाट डू यू थिंक? इट ऑलवेज मेक्स अ बिग इंप्रेशन ऑन मी. आई थिंक आई कुड नेवर गेट यूज्ड टू इट इवन इफ आई वुड बी लिविंग इन दुबई. या इवन इफ यू आर लिविंग हियर, अगर आप रोज ये व्यू देखो तब भी बोर नहीं हो सकते. इतना जबरदस्त व्यू है यहाँ से. एंड राइट नाउ वी जस्ट केम बैक फ्रॉम द स्पा. हम डायरेक्टली स्पा से यहाँ पर आए थे एंड स्पा वॉज ऑल्सो एब्सोल्युटली अमेजिंग. यू कैन गो टू वेरोनिका चैनल to check out the whole details. Veronica ने पूरा cover करा है spa के बारे में यहाँ शांग्रीला में. एंड अभी चलते हैं नीचे वाले pool पे. So ये है पूरा pool area. इतने सारे hotels में stay करने के बाद दुबई में I can really say that Shangri-La is one of the most worth it and beautiful hotels. कल हमें check out करके जाना है Atlantis. I know इतनी सारी request आई थी Atlantis की. So I'm gonna finally show you the whole Atlantis. And बहुत ही special चीज़ें दिखाऊंगा मैं आपको Atlantis में. And हमने दोनों restaurant try कर लिए हैं यहाँ के. यहाँ पे दो restaurant हैं, एक Vietnamese and Chinese जो मैंने आपको दिखाए.
दोनों हमने ट्राई कर लिए हैं, तो आज हम डिनर करेंगे कहीं और जाके, मोस्ट प्रॉब्ली दुबई मॉल। उससे पहले शायद मैं आपको कोई सुपर कार दिखाऊँ, वीआईपी वालों को मैं कॉन्टैक्ट करता हूँ एंड लेट्स सी कि उनके पास कोई गाड़ी अवेलेबल है या नहीं। अगर अवेलेबल होगी तो पहले मैं आपको गाड़ी दिखाऊँगा एंड देन विल गो फॉर डिनर। आई एम बैक एट वीआईपी एंड मेरे पास तीन ऑप्शन है, या तो मैं ले सकता हूँ फरारी पोर्टोफिनो E488 स्पाइडर जो मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। दिस कार इज़ रियली रियली ब्यूटीफुल। मेरा बहुत मन है यही फिर से लेने का, बट आई वॉन्ट टू ट्राई समथिंग डिफरेंट। फरारी मैंने चला ली थी तो पोर्टोफिनो लेने का मन नहीं है। दे ऑल्सो हैव ए एस क्लास राइट नाउ, मर्सिडीज एस क्लास। मैंने जो यहाँ के ओनर हैं उनसे बात करी और दे सेड कि दो दिन बाद जो 2021 मॉडल एस क्लास है वो इनके पास आएगी। सो इट्स बेटर दैट आई टेक दैट। ये वाली एस क्लास अब पुरानी हो गई है तो मैं एस क्लास की जगह लेके जा रहा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ, आई थिंक बहुत सारे लोगों को पसंद आएगी द कार आई एम टेकिंग। सो राइट नाउ आई एम टेकिंग दी V8 डॉज चैलेंजर, अमेरिकन मसल कार। मसल कार्स की पावर अलग ही होती है, मैं आपको अभी दिखाऊंगा। ये है डॉज चैलेंजर के इंटीरियर्स, बट इंटीरियर्स थोड़े बेसिक हैं, बट बिलीव मी मुझे ये लैम्बोर्गिनी से भी ज़्यादा पावरफुल लग रही है चलाने में। रेस देते ही मतलब अलग ही पिकअप है गाड़ी का। सो अगर आपको भगाने के लिए गाड़ी चाहिए तो आई थिंक डॉज इज मोर पावरफुल। लास्ट बार काफी रिक्वेस्ट आई थी कि अमेरिकन मसल कार दिखाऊं, सो आई थॉट व्हाई नॉट शो यू द डॉज चैलेंजर एज वेल। कल सुबह सुबह इसको मैं टेस्ट ड्राइव के लिए लेके जाऊंगा, अभी तो रात हो गई है, अभी कहीं नहीं लेके जा सकता। पिछली बार मैंने आपको बर्दुबार दिखाया था इंडियन रीजन, बट इस बार अभी हम आए हैं देरा, स्पेशली इंडियन एंड पाकिस्तानी एरिया है ये। एंड हम यहाँ आए हैं क्योंकि हमें थोड़े बहुत सुविनियर्स लेने हैं फैमिली के लिए। मैं आपको भी यही रिकमेंड करूँगा, कभी भी दुबई मॉल से या फिर डाउनटाउन दुबई से कभी भी सुविनियर्स मत लेना, आपको 10 गुना ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ेंगे। दे आर वेरी वेरी ओवर प्राइस इन दैट एरिया। अगर आपको किसी भी टाइप की ऑथेंटिक स्वीट लेनी है, डेट्स, किसी भी टाइप के सुविनियर लेने हैं, सो आई विल रिकमेंड यू टू बाई इट फ्रॉम आइदर बर्दुबाई और देरा। इस साइड पे सारे इंडियन ग्रोसरी स्टोर हैं, खाने पीने के रेस्टोरेंट्स। लेट्स गो टू वन ऑफ दीज ग्रोसरी स्टोर्स एंड सी लाइक मे बी वी कैन गेट सम डेट्स, सम अदर थिंग्स फॉर द फैमिली। यस, आई वांट टू गेट डेट्स, दैट्स फॉर श्योर। एंड मे बी वी कैन गेट समथिंग कोल्ड बिकॉज़ इट्स सो हॉट। या इवन रात को भी 31 डिग्री टेम्परेचर है एंड मास्क पहनना दुबई में अभी भी कंपल्सरी है। या दिस इज द वर्स्ट दैट इवन आउटसाइड यू हैव टू वेयर अ मास्क एंड इट्स सो हॉट दैट इट्स। या जब इतनी गर्मी होती है तो मास्क पहनने का बिल्कुल भी मन नहीं करता, इट्स सो डिफिकल्ट टू ब्रीथ थ्रू दिस मास्क। सो हमारे राइट साइड में एक बहुत ही बड़ा स्टोर है, आई थिंक इट्स लाइक इंडियन पाकिस्तानी स्टोर विद ऑल द सुविनियर्स एंड एवरीथिंग। सो हम उसी स्टोर में जा रहे हैं। या इट्स ओपन 24 आवर्स, मोस्ट ऑफ द शॉप्स हियर आर ओपन 24 आवर्स इन दिस एरिया। दियारा में मोस्टली ये सारे स्टोर 24 आवर होते हैं, तो आप रात को आ सकते हो क्योंकि दिन में तो हीट टॉलरेबल ही नहीं होती, आप घूम ही नहीं सकते। I got dates in white chocolate. Yeah. I got some snacks for today. Oh, Indian Balaji. Yeah. And this. And I think that's it. ज़्यादा कुछ था नहीं इस दुकान में, एंड हमें मेनली डेट्स ही लेने थे। ये दुबई की थोड़ी अफोर्डेबल साइड है, वरना अगर आप डाउनटाउन वगैरह में खाओगे, जैसे हमने आज चीज़ के फैक्ट्री में लंच करा था। Pranaka, how much did we pay in Cheesecake Factory for a 250 with a tip? 250. So around 250 dirham hamara bill aaya, 5000 rupees aapka easily bill aa jayega do janon ka. अगर आप किसी भी नॉर्मल रेस्टोरेंट में बैठ के खाओगे डाउनटाउन में, यहाँ आप इजीली खा सकते हो दो जनों का मील 40 से 50 दिरहम में, विच इज़ वेरी अफोर्डेबल फॉर दुबई एंड इट्स वेरी डिलीशियस टू। मैंने खुद यहाँ पर आके बहुत बार खाना खाया है। द नेक्स्ट मॉर्निंग इन दुबई, अभी अभी हमने चेकआउट करा है शांग्रीला से एंड अब हम जा रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल जगह, मैं आपको बता नहीं सकता, उसके लिए आपको नेक्स्ट व्लॉग देखना पड़ेगा। बट दिस आई कैन गारंटी यू कि ये अभी तक मेरे चैनल का सबसे एक्सक्लूसिव व्लॉग होगा, सो यू शुड डेफिनेटली स्टे ट्यून्ड फॉर दैट व्लॉग। दैट बीइंग सेड, राइट नाउ आई हैव द डॉज चैलेंजर V8, मैंने आपको बताया था ये इतनी पावरफुल गाड़ी है। मैं आपको हल्की सी रेस दे के दिखाता हूँ। वरुणा, यू आर रेडी? ये आई थिंक लास्ट बार जो मैंने लैम्बोर्गिनी हरिकेन चलाई थी
उतनी पावरफुल है क्योंकि इसका भी V8 इंजन है। बहुत सारे लोग एंथुजियास्टिक होते हैं मसल कार के लिए, तो मैंने सोचा आपको डॉज चैलेंजर भी दिखाऊं। इट्स वन ऑफ द मोस्ट फेमस अमेरिकन मसल कार्स। So guys, I will finish today's vlog right here, and I really hope that you are enjoying the Dubai series. As I said, I will mention again, don't forget to watch the next video, and I will see you in that one.